हाय दोस्तों, कैसे हैं आप। हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं पालक का पकौड़ी। आइए दिखाते हैं क्या क्या सामग्री है। दोस्तों, हमारा सामग्री इस प्रकार है। हमने 1 कटोरी लिए हैं बेसन और हमने 200 ग्राम पालक लिए हैं। 1 चुटकी बेकिंग सोडा है। ये हरा मिर्च है, आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं जितना चटपटा खाना है। ये हमने 2 प्याज लिए हैं। ये हल्दी पाउडर है, ये मिर्च पाउडर है, ये भुना जीरा है। अगर आपको लाल मिर्च खाना है तो लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। दोस्तों, अभी हम सारे सामग्री को, पालक को बारीक काटेंगे, हरी मिर्च को बारीक काटेंगे, प्याज को बारीक काट के हम अच्छे से मिक्स करेंगे। दोस्तों, हमने पालक, प्याज, हरी मिर्च बारीक काट लिए हैं। अब हम इसमें सारा सामग्री मिला रहे हैं। हमने 1 कटोरी लिया है बेसन, दो छोटा चम्मच नमक आप अपने स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हैं। 1 छोटा चम्मच भुना जीरा, 1 छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और हमने 1 चुटकी बेकिंग सोडा लिया है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। दोस्तों, हमने सारा सामग्री को अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। इसको हम 10 मिनट तक अच्छे से रखेंगे ढक के, ताकि भजिया एकदम कुरकुरा बने। तो सामग्री मिलाए 10 मिनट हो गया। अब हम भजिया तलने जा रहे हैं। हमने तेल रख दिए गरम होने के लिए। तेल गरम है। अब हम भजिया फ्राई करते हैं। दोस्तों, ऐसे ही हमें पतला घोलना है। दोस्तों, भजिया हम दूसरी तरफ पलटते हैं। दोस्तों, भजिया बन के रेडी है। एकदम कुरकुरा भजिया है। ऐसे ही हम बाकी का फ्राई कर लेते हैं। दोस्तों, पालक पकौड़ी बनके तैयार है। दोस्तों, अगर हमारा रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।